दोस्तों, ऐसा क्या कारण है जो कुत्ते रात में रोते हैं? दोस्तों, विशेषज्ञों के अनुसार जब कुत्ते को चोट या जोरों से भूख, प्यास या दूसरे इलाकों के कुत्ते एकत्रित होते हैं तो उसे देखकर कुत्ते रोते हैं। और कईयों का मानना है कि कुत्ते जब जोर-जोर से विलख-विलख कर रोते हैं तो किसी आपातकालीन घटना को दर्शाती है या फिर किसी का अकाल मृत्यु होने वाली है। इससे चिंतित होकर प्रभु से यानी भगवान से विनम्र निवेदन करता है कि हे प्रभु, इस दुष्ट मानव को इतना कठोर दंड न दें। इसीलिए कुत्ते रात में विलख-विलख कर रोते हैं।